उस रात जब सब सो रहे थे, एक छोटी सी चिड़िया ने पूरे गांव को जगा दिया। मोहन नाम का एक छोटा लड़का था, जिसकी दोस्ती एक छोटी चिड़िया से हो गई थी। वो रोज उसे दाना खिलाता और चिड़िया हर दिन उससे मिलने आती। एक रात मोहन गहरी नींद में सो रहा था, तभी चिड़िया जोर जोर से चहचहाने लगी। मोहन परेशान होकर उठा और जैसे ही उसने बाहर देखा, उसके घर के पास आग लग चुकी थी। मोहन ने तुरंत सबको जगा दिया और पूरा परिवार बच गया। याद रखिए, नेकी कभी बेकार नहीं जाती।